जब से ये वाली रेसिपी वायरल हुई है ना, तब से लोग फ्रेंच फ्राइज को तो भूल ही चुके हैं। तो भाई ऐसा क्या है इस रेसिपी में, चलो ट्राई करके देख ही लेते हैं। तो देखो, सबसे पहले तो मैंने आलू को कुछ इस तरह से काट लिया है। फिर काटने के बाद हमें इसे पानी में 3 से 4 मिनट के लिए छोड़ देना है। फिर 3 से 4 मिनट बाद हम इसे उबलते पानी में डाल देंगे और हमें इसे 60 to 70% ही पकाना है। फिर इसे पकाने के बाद हम इसे कॉटन के कपड़े या फिर टिश्यू में रख देंगे ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी सूख जाए। अब हम कोटिंग की तैयारी करेंगे, जिसके लिए मैंने लिया है 1 कप मैदा, 2 बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर, लाल मिर्च पाउडर, ऑरिगेनो, स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर। फिर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसे मिक्स कर लेंगे और तब तक मिक्स करेंगे जब तक